चलिए हम सब कलाकार एक कदम स्वास्थ्य की ओर और मस्ती को। आज से हमारे 10 साल पहले की बात है कि हमारे एक माननीय जीतू भैया जो कि अपने आवाज़ में गाए हैं हर की मिस कॉल हमारा हो जा खड़ा यानी कि जो नंबर डायल करके मारता है आधा रिंग होता है उसको बोलता है मिस कॉल, जो फुल रिंग होता है उसको बोलता है ऑनलाइन फोन कर। तो आधा के स्पेलिंग में बोल रहे हैं मानिए हमारे जीतू भैया के हिसाब से और दिमाग से और आवाज में जो भी समझ लीजिए आप। आई एम बंशीधर चौधरी, योर गौरव ठाकुर एंड सपना जी। सपना जी ओके। हरे तमिस कल मारा बाहु जा खाने अरे घर से बाहर निकली है गए हैं बुचिया गाछी में कोचिंग करेबोगे। मानिए हमारे अजय स्टार जी अभी ये गाएंगे, इसको गाना है कि और हमारे गौरव जी गाना है हर किला भके पाठ धरेबो तोरा धारी है असली पॉइंट गए सब पहले छाती से तोरा। आइए सपना जी करबो हमें ज्वाइन करबो हम ही ज्वाइंट गे। जय हो जय। तो मानिए ये लाइव है हमारे बीएनएस एंटरटेनमेंट कि ये कर मोबाइल से फोटो लग के फिल्म बनाइबोगे। आई लाइक यू के सपना गाछी में कोचिंग कराइबोगे। ये तो थोड़ा डिसिप्लिन में चला गया है। यही है उसका माने जाओ।